वो डॉलर चाहे बश्रिद से आए चाहे मगरब से आए वो यहूदियों का अलहकार है आपने अगर वन डॉलर नोट का अगर कभी नक्शा देखा हो उसके ऊपर जो सिग्निया बना हुआ है जो निशान है वो क्या है पिरामिड। मिस्र, ये किनके लिए अहमियत रखते हैं हजार हा यहूदियों का खून और उनकी हड्डियां इन पिरामिड के तले दबी हुई जब यह राम बनाए गए थे यहूदी वहां गुलाबी के दौर में थे बेकार इनसे ली जा रही थी बड़े बड़े पत्थर जब गिरते थे तो पिसने वाले यहूदी होते थे ये उनकी अपनी जैसे हॉलो जैसे उन्होंने उसको अपना सिंबल बनाया हुआ है इसी तरीके से पिरामिड मिस्र का पिरामिड ये गोया के उनके उस जवाल का एक निशान है और उस पर एक आंख बनी हुई है एक आंख काने दज्जाल की आंख वो देख रही है अजीब है ये सिंबल नीचे लिखा हुआ है सिक्लोरम। और ये दर हकीकत सत्रह सो छिहत्तर जो नीचे लिखा हुआ है वो रोमन हरूफ के अंदर यह सत्रह सो छिहत्तर है जो मैं बता चुका हूँ कायम किया था आम दुनिया यह समझती है कि शायद ये अमरीका का योम आजादी है सब आजादी है यक़म मई जो मनाया जाता है धोखा यह दिया गया है कि ये शिकागो के जो मजदूर हैं, उनकी यादगार है हकीकत में यक़म मई और सत्रह सौ छिहत्तर ऑर्डर ऑफ द दासी की, की तारीफ डॉलर मेरे इस देश को नापाक ना करना और मैं तो उन्हें दाद देता हूँ जो कुछ उन्होंने शायर कहते हैं उसको जो साहिब शऊर है उस साहिब शऊर ने जो मुशाह किया है कि डॉलर आएगा तो क्या आएगा हमारे यहाँ मेरी तो फिक्र के अंदर रच बस गया है पाकिस्तान के बारे में जब कहा था ए संभल के चलो इस में उम्मीद के चिराग जलाए हुए हैं हम हमारी उम्मीदों के चिराग है ये इस्लाम का गहवारा बनने वाली मुल्क ये इसको हमने कायम किया था इस्लाम के लिए ये आंधिया न चले इस मुल्क को हमने इस्लाम के चिराग जो है हमने इसमें रोशन किए हुए हैं ए आंधीओं संभल के चलो इस नियार में उम्मीद के चिराग जलाए हुए हैं हम बहरहाल ये तीसरा सैलाब है नंगी सरमायादारी जिसकी फिर लानते होती हैं एक तरफ फख्र एक तरफ एहतियात एक तरफ भूख एक तरफ दौलत के अंबार पहले भी हमारे यहां फर्क कम नहीं है लेकिन अब जो होगा अगर यह बात पूरी हो गई तो वो नंगी सरमायादारी और सरमायादारी ही दर हकीकत यहूद का सबसे बड़ा हथकंडा है यह बैंकिंग का निजाम ये सारा का सारा सूदी निजाम ये आई एम एस ये वर्ल्ड बैंक यही तो उनके सबसे बड़े इदारे हैं तो वाकया ये है कि तीन तरफ से हम पर हमला हो रहा है और ये सूद के बारे में क्या कहा था इकबाल ने अज़रेबा आखिर फितन, इस सूद के उमल खबाइश के पेट से सिवाय फितनों के और क्या बरामद हो सकता है कसलत आनंदत हसन किसी को कर्ज हसना की लज्जत याद नहीं रही बगैर सूद के कर्ज दो तुम्हारे पास फाजिल रखा हुआ है किसी भाई को दो कि वो अपनी माशी गाड़ी का चला ले। ले फिर असल वापस ले लेना अगर इतनी हिम्मत नहीं है कि अंतर सद खैर सदका ही कर दो तो सबसे अच्छा है दे ही डालो अपना फाजिल सरमाया सलून का माजा जनसिकून कुल लफ मत रखो अपने पास ये गंदगी है लेकिन अगर बड़े ही कम हिम्मत हो तो कम से कम कर्ज़े हसना दो अपनी असल रकम वापस लेना कसना दानत कर्जत लज्जत कर्ज हसन अजबा जानतीरा दिल तू खिशतो इस संग इसलिए कि सूद के जरिए से इंसान के अंदर तारिकी फैल जाती है दिल जो है ईंट के मानिन पत्थर के मानिन सख्त हो जाता है कठोर सुम्मा कसत कुलूबकुम फहीया कल हिजारात वशद कस्व आदमी दरिंदा बेदंदारो चंग और इंसान बगैर इसके के भेड़ियों वाले दांत हों और भेड़ियों वाले पंजे हो भेड़िया बन जाता है बहरहाल अब करने का काम क्या है उसको समझिए इस पूरी सूरत हाल का मैंने आपके सामने नक्शा पेश कर दिया एक तरफ मगरिब से न्यू वर्ल्ड ऑर्डर जो जीव वर्ल्ड ऑर्डर है इस वक्त की सुप्रीम पावर ऑन अर्थ अमेरिका की सरपरस्ती में बड़ी तेजी के साथ हमला आवर है दूसरी तरफ व मकर व मकर अल्लाह अल्लाह खैरुल माकिरीन अल्लाह को पामर दिए मोमिन पे भरोसा इबलीस को यूरोप की मशीनों का सहारा